Today we are going to start with chapter number 5, learning about birds. Birds are the most beautiful creature in the world. We see birds flying in the sky. They are the animals with feathers. They show movement like walk, hop, run and fly. Birds have 2 feet. They eat different types of food. ठीक है, ये अलग अलग फूड खाते हैं, इनके feathers होते हैं, इनके 2 feet होते हैं. Now, how does a bird fly? Bird can fly because of their light body. Body of the birds is light because of hollow bones. Tail of a bird help it to change the direction. While flying, birds fly with the help of wings. The wings are attached to the body with the help of very strong muscles. आपने देखा होगा bird क्यों fly करते हैं? Because उनकी जो body होती है वो बहुत ही light होती है. ठीक है, उनकी और क्या होता है, जो उनके bones होते हैं वो hollow होते हैं बहुत ज़्यादा. ठीक है, जो टेल ऑफ द बर्ड है वो उसको हेल्प करती है इन चेंजिंग द डायरेक्शन व्हेन द बर्ड इज फ्लाइंग. In order to fly, birds move the wings in 2 types of movement, upward stroke and downward stroke. The upward and the backward movement of the wing is upstroke. अगर जो upward और backward वाली movement होती है वो upstroke होती है, और जो downward और forward वाली movement होती है उसे कहते हैं downstroke. Some birds like sparrow, crow, swallow, pigeon fly at low height because some birds like eagle, vulture and kite fly at great height. देखो कुछ बर्ड्स होती हैं जो लो हाइट पे फ्लाई करती है और कुछ बर्ड्स होती हैं जो ग्रेट हाइट. फॉर एग्जांपल आपका स्पैरो, क्रो, स्वेलो या पिजन ये लो हाइट पे फ्लाई करती है. ठीक है, और ईगल, वल्चर एंड फ्लाई वो किस पे काइट फ्लाई किस पे करती है? हाई हाइट पे. सम बर्ड्स लाइक कॉक, हैन, पिकॉक फ्लाई ओनली शॉर्ट डिस्टेंस बट सम बर्ड्स फ्लाई लॉन्ग डिस्टेंस. कुछ बर्ड्स होते हैं जो शॉर्ट डिस्टेंस को फ्लाई करती है, कुछ होती है जो लॉन्ग डिस्टेंस को. शॉर्ट की बात करें सिर्फ कॉक हो गई, हैन हो गई, पिकॉक हो गई. लॉन्ग की बात करें पिजन्स. ठीक है, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस क्या कर जाते हैं. सम बर्ड्स डू नॉट फ्लाई एट ऑल. दे आर कॉल्ड फ्लाइटलेस बर्ड. पेंगुइन, ऑस्ट्रिच एंड कीवी. दे कैन नॉट फ्लाई बिकॉज दे आर हैवी. दे मूव ऑन द अर्थ विद द हेल्प ऑफ देयर लेग्स. अगर हम बात करें ऑस्ट्रिच, कीवी और पेंगुइन की, ये फ्लाइटलेस बर्ड है. ये फ्लाई नहीं करती, ये अपने लेग्स को यूज करती है. और कहाँ मूव करती हैं? खाली अर्थ पे मूव करती है. Ducks and swans are aquatic birds. They swim in water. They have webbed feet. Their feet help them to swim. ठीक है, इनके कैसे feet होते हैं? Webbed feet होते हैं. ठीक है. Now, feathers of a birds. Wings of the birds have 3 types of feathers. Body, flight, down feathers. Feathers are soft, fluffy, and keep the birds warm. जो feathers होते हैं वो soft होते हैं, fluffy होते हैं और birds को कैसा रखते हैं? Warm रखते हैं. Body feathers help the bird to give shape. Flight feathers are large in size. They help the birds in flying and changing the direction. They are found on the wings and tail. ये कहाँ मिलेंगे आपको? Wings और tails पे मिलेंगे flight feathers. अगर हम down feathers की बात करें, small होते हैं, soft होता है, fluffy होते हैं. They are present under the body feather. They help to keep the birds warm. Also the wings have strong muscles, so help करते हैं उनको flap their wing easily. Now different types of beak. Different birds have different types of food, eat different types of food. Eat food with their beaks. They do not have teeth. Different kinds of birds have different kinds of beak. Birds have beak which are suitable for their eating habits. Birds की beak होती है जो किसके लिए suitable होती है? For their eating habits. सबसे पहले हम बात करेंगे, कुछ birds होते हैं जिनके sharp, strong और hooked beak होती है. For example आपका eagle हो गई और vulture हो गई. इनकी कैसी होती है? hook shaped beak होती है. Vulture, hawk, kite, eagle and owls are known as birds of prey. As they eat small animals, they have strong, sharp and hooked beak to tear the flesh of animals. These birds usually eat flesh of frogs, snakes, mice and dead animals. ये flesh खाते हैं किसका? आपके frog का, snake का, mice का और dead animals का. कुछ birds होती है जिनकी short, strong और hard beak होती है. For example आपके sparrow हो गई, peacock हो गई, pigeon हो गई. इनकी जो beak होती है वो कैसी होती है? Short होती है, strong होती है और hard होती है. ठीक है, जो उन्हें हेल्प करती है क्या करने में? ग्रेन्स को क्रश करने में, नट्स को खाने में और सीड्स को खाने में. लॉन्ग पॉइंटेड एंड स्ट्रॉ लाइक बीक किसकी होती है? हमिंग बर्ड. आपने देखा होगा ऐसी लॉन्ग पॉइंटेड होती है. ठीक है, और कैसी होती है? स्ट्रॉ लाइक होती है. हमिंग बर्ड्स एंड सनबर्ड्स सच नेक्टर फ्रॉम फ्लावर. दे पुट देयर बीक्स इनसाइड द फ्लावर टू सक द नेक्टर फ्रॉम देम. ठीक है, वो बीक्स रखते हैं जिससे क्या कर सकते हैं? इजीली सक कर सकते. Broad and flat beaks. Water birds like ducks and swans have broad and flat beaks with holes at the side known as strainers. इनके जैसा हमने डक होगा, इनके साइड में होल्स होते हैं, जैसे हम क्या कहते हैं? स्ट्रेनर्स कहते हैं.
They allow muddy water to come in, which flows out through these holes. Small plants or tiny water animals retain in the mouth. Now, strong and seagull shape. जैसा आपका वुड पैकर हो गया या फिंच हो गया, इनके जो बीक्स होते हैं कैसे होते हैं, स्ट्रांग होती है और सीगल शेप की होती हैं. दिस हैज देम टू पोक होल्स इनटू द बार्क ऑफ द ट्री. ठीक है, बार्क ऑफ ट्री देगा, खोदते रहते हैं, उसे खोदते रहते हैं. नाउ हुक्ड बीक, अगर हम पैरट की बात करें, इसकी हुक्ड बीक होती है. पैरट्स, हॉर्नबिल, cockatoos, lovebirds, and crossbills eat nuts. They have hooked beaks for cracking nuts and seeds. इनकी hooked beaks होती है, इससे seeds और nuts क्या करते हैं, क्रैक करते हैं. लॉन्ग एंड स्लैंडर बीक, अगर हम बात करें पुपॉय की, इसकी बीक कैसी होती है, लॉन्ग एंड स्लैंडर होती है. टू पुल आउट इनसाइड होल्स इन द ग्राउंड, फॉर दिस इट हैज लॉन्ग एंड स्लैंडर बीक. ये करता है इंसेक्ट को बाहर निकालता है, सॉइल में से ऐसे डिग करता रहता है, उसको बाहर निकालता है. ठीक है, कौन से होती है, स्लैंडर बीक. नाउ फीट एंड क्लॉज. देखो अलग अलग बर्ड्स के अलग अलग फीट्स होते हैं, अलग अलग क्लॉज होते हैं. इन दिस टॉपिक वी विल स्टडी अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ फीट्स एंड क्लॉज. द शेप एंड साइज ऑफ द बर्ड्स feet and claws depend upon the place where it lives. They also depend upon the food habit of the bird. The claws of birds are very helpful for catching and holding the prey, in protecting themselves from enemies and moving above. ठीक है, ये इनको क्या करता है, अपने एनिमीज से बचाता है और उनको मूव करने में हेल्प करता है. फर्स्ट इज पर्चिंग बर्ड्स. पर्चिंग बर्ड लाइक क्रॉ, मिना, स्पैरो, पिजन हैव 3 toes in front and 1 toe at the back. The claws in the toe help them to grip branches of wires. They can even sleep while perching. ठीक है, ये करते हैं जब वो पर्चिंग करते हैं, जब वो सो भी जाते हैं. प्रेइंग बर्ड्स की बात करें, जैसे आपके ईगल हो गई, हॉक हो गई, वल्चर हो गई, क्या है आपकी प्रेइंग बर्ड्स. इनके क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग क्लॉज होते हैं जिससे अपने प्रे को कैच करती हैं. ये जो क्लॉज होते हैं इन्हें हम टैलेंस भी कहते हैं. क्या कहते हैं, टैलेंस कहते हैं. Now climbing birds like parrot, parakeets and woodpeckers are climbing birds. They have 2 front toes pointing upward and other back 2 points downward. This helps them to cling to trunks of tree without 1 foot and help them to climb. ये इनको climb करने, for example जैसे आपके woodpecker हो गई, उनके क्या होते हैं, claws होते हैं, इससे वो एक ट्री से दूसरे ट्री पे क्या करते हैं, climb करते हैं. Scratching birds, hands scratch and dig the ground to bring out insect and buried seed. They have strong legs with 3 toes in front and 1 toe at the back. These toes have sharp hard claws to help them to dig. इनके पास भी sharp claws होते हैं जिससे क्या करते हैं, ये easily ground को क्या करते हैं, dig करते हैं. Now wading birds like crane, heron, flamingo and stork can wade through shallow and muddy water. They have long legs alongside spread out toes. These toes keep the feet from sinking into the mud. इनके ऐसे feet और toes क्या होते हैं जिससे mud में इनके पैर धस ना जाए, फंस ना जाए. Swimming birds, aquatic birds like duck and swans have webbed feet. They have 3 toes in front and 1 toe at the back. The front 3 toes join with their skin. This help in swimming by pushing back water. इनको swim करने में help करता है, जिसमें क्या करते हैं, ये वाटर को बैकवर्ड पीछे की तरफ क्या करते हैं, पुश करते हैं. नेक्स्ट टॉपिक इज नेस्टिंग ऑफ द बर्ड. नेस्ट क्या होता है, जो शेल्टर होता है बर्ड्स को हम नेस्ट कहते हैं. द शेल्टर ऑफ द बर्ड्स आर कॉल्ड नेस्ट. बर्ड्स lay eggs in their nest. They build their nest in safe and hidden place like rooftop, broken walls, old buildings, poles, holes of trees and bushes. देखो ये अलग अलग जगह पे आपने क्या बनाते हैं, अलग अलग जगह पे अपने नेस्ट बिल्ड करते हैं. या तो रूफ टॉप में आपने देखा होगा, या कहीं ओल्ड बिल्डिंग है उसमें बना लेते हैं. बर्ड्स यूज लीव्स, ट्विग, ग्रास, फेदर, वुल, कॉटन, ड्रैग्स, पेबल्स टू मेक देयर नेस्ट. द नेस्ट prevents egg and young one from falling down. The nest hold the egg close together so that they can get warm. ठीक है, क्या करते हैं, अपने नेस्ट को होल्ड करते हैं और अपने एग के साथ जिससे उसका मिल सके वार्मथ मिल सके. बर्ड्स एंड देयर नेस्ट. अ बुलबुल मेक्स डीप कप नेस्ट. देखो आपने देखा होगा बुलबुल का ऐसे कप की शेप में क्या होता है, नेस्ट होता है. ठीक है. चूजेस एज अ कॉर्नर ऑफ hedges और bushes to build their nest. Eggs and babies are protected from falling down. इसमें क्या रहता है, एग और बेबीज को प्रोटेक्ट करते रखता है जिससे वो नीचे गिर ना जाए. पिजन एंड स्पैरोज बिल्ड देयर नेस्ट अंडर द रूफ ऑफ ओल्ड बिल्डिंग और वरांडा. देयर नेट्स आर आल्सो कप शेप. इनके जो नेस्ट होते हैं वो कैसे होते हैं, कप शेप के लिए. क्रो बिल्ड देयर नेस्ट ऑन द ट्री. आउल मेक्स देयर नेस्ट इन द कैविटी और होल. ठीक है, क्रोस क्या करते हैं, जो अपने नेस्ट है वो कहाँ बिल्ड करते हैं, ट्रीज में. और आउल जो होता है वो होल्स में,
ओल्ड ट्री के जो होल्स होता है उसमें बनाते हैं। ईगल एंड काइट बिल्ड देयर नेस्ट ऑन द ट्री टॉप्स। अगर ईगल की बात करें वो ट्री टॉप्स पे अपने क्या बनाते हैं, नेस्ट बनाते हैं। A tailor bird builds its nest with 2 or 3 large leaves near one another and stitches them together. It uses its shaft curved beak as a needle for stitching and uses cotton, wool and silk as thread. कॉटन का, वुल का और सिल्क का यूज करते हैं एज अ थ्रेड, और क्या करते हैं उसको सिलती है, इसलिए इसको कहा जाता है टेलरिंग बर्ड का। ठीक है, इट स्टफ्स द लीव्स विद कॉटन हेयर ऑफ फेदर्स टू मेक इट्स नेस्ट। द बर्ड इज नेम्ड एज टेलर्ड बर्ड बिकॉज ऑफ इट्स टैलेंट ऑफ स्टिचिंग। इसको टेलर बर्ड क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके पास टैलेंट होता है किसका, स्टिचिंग। A weaver bird weaves its nest with twigs and grass. The nest hangs down from the branches of a tree. It is made by weaving the grass in and out. The nest is broad in the middle and narrow at the ends. मिडल में तो क्या होता है, ब्रॉड होता है, नीचे की तरफ एंड की तरफ क्या होता है, नैरो। Care of the young ones, bird lay hard-shelled eggs which hatch after some time. The mother birds lays the egg and sits on them and keep them warm until the baby bird inside are fully developed. The feather birds helps to protect the egg from animals. और जो फादर बर्ड होता है वो हेल्प करता है कि वो एग को मतलब प्रोटेक्ट करता है कि एनिमल उसको तोड़ ना जाए। When the baby bird are fully developed, they hatch out of the egg by cracking the egg shell with their beak. जब वो fully develop हो जाते हैं तो अपने beak से वो egg shell को तोड़ देते हैं और वो बाहर आ जाते हैं। The baby birds that hatch out the egg after a week featherless and they cannot see. They totally depend upon their parent for food. जब वो उठते हैं, hatch out करते हैं, वो देख नहीं सकते, वो खाने वगैरह के लिए टोटली किस पे डिपेंड होते हैं, अपने पेरेंट्स पे डिपेंड। The parent feed them and protect them from bad weather and enemies. The parent look after the baby till their feathers grow and become strong enough. Now the parents teach them to fly and look for food on their own. फिर पेरेंट्स जो होता है उनको टीच करते हैं कि तुम आप फ्लाई करो, अपना खाना अपने आप ढूंढो। Once the babies are grown, the bird family no longer needs the nest. It flies away and leaves the nest behind. They make a few nests when they have to lay eggs again. ठीक है, दोबारा से नेस्ट बनाते हैं जब उन्हें दोबारा से क्या करना होता है, एग लेकर। ठीक है, दैट्स ऑल। चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। नाउ वी विल स्टार्ट विद द एक्सरसाइज। Which of the following is a bird of prey? इसमें से आपको बताना है कि इसमें से टिक द एप्रोप्रिएट आंसर इन ईच ऑफ द फॉलोइंग। नाउ फर्स्ट इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ बर्ड ऑफ प्रे। कौन है आपकी, ईगल। विच ऑफ द फॉलोइंग बर्ड सक नेक्टर फ्रॉम द फ्लावर। ठीक है, कौन से जो बर्ड है वो नेक्टर सक करती है, दैट इज पैरट। विच ऑफ द फॉलोइंग हैज वेब्ड फीट। इनमें से किसके वेब्ड फीट होते हैं, हमारे डक के। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ वेडिंग बर्ड। वेडिंग बर्ड कौन सी है आपकी, दिस बर्ड यूजेस इट्स बीक लाइक अ निडल टू स्वीव विद द मटेरियल लाइक थ्रेड एंड वूल। कौन सी बर्ड होती है, दैट इज नोन एज टेलरिंग बर्ड। नाउ फिल इन द ब्लैंक्स विद करेक्ट वर्ड्स। बर्ड्स हैव डैश फीट। कितने होते हैं, फूट। हेरॉन एंड क्रेन आर डैश बर्ड्स। जो हेरॉन और क्रेन है वो कैसी बर्ड्स होती हैं, दैट आर नोन एज स्क्रैचिंग बर्ड। डैश फेदर्स हैव्स द birds टू फ्लाई। कौन से, फ्लाइट फेदर। फ्लैश ईटिंग बर्ड्स आर ऑल्सो कॉल्ड डैश बर्ड्स। कौन सी बर्ड्स होती है, प्रेइंग बर्ड्स। Beaks and claws tells us about the dash habit of birds. जो beaks और claw क्या बताते हैं, food habits. Now write the special features. आपको टेलर बर्ड्स नेस्ट उसके स्पेशल फीचर्स लिखने हैं। क्या करती है, टेलर बर्ड के जो नेस्ट है उसको वो कैसा होता है, क्या करते हैं, स्वी करते हैं। ब्रॉड होता है, बीच में से वाइडर होता है, नीचे से क्या होता है, नैरो होता है। ठीक है, वल्चर्स नेस्ट कैसा होता है, वल्चर का नेस्ट कप शेप्ड होता है। वुडपेकर का नेस्ट कैसा होता है, आपको वीवर बर्ड का नेस्ट बताना और बुलबुल का नेस्ट बताना। ठीक है, आंसर द फॉलोइंग इन वन वर्ड्स। फेदर्स विच कीप्स द बर्ड्स वार्म। कौन से फेदर्स होते हैं जो बर्ड्स को वार्म रखते हैं,
Now answer the following question. Feathers which keeps the word warm. कौन से feathers होते हैं आपके? Down feathers. Now the birds have long neck beak for poking into a flower. कौन सी birds होती हैं आपके? जैसे humming bird हो गई. A birds that have webbed feet. किसकी होती है आपकी? ducks हो गई जैसे. This bird has curved beak to crack nuts. A bird that has toes which do not sink into muddy water. क्या होता है? Crane होता है. ठीक है. Now answer the following question. How do the feet of perching birds help them? जो feet होते हैं perching birds के, वो कैसे उन्हें help करते हैं? ठीक है, ये बताना है. What are the flightless birds and give to example. आपको flightless bird बतानी है, उनके दो examples बताने. जैसे आपके ostrich हो गई, kiwi हो गई, ये क्या है आपके flightless birds. How do scratching birds differ from perching birds? Difference बताना है. How do different types of feathers help a bird? Down feathers होते हैं, ठीक है, और आपके अलग अलग feathers होते हैं, उनके बारे में बताना है. Why do birds build their nest? ठीक है, उनके एग को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करती है बर्ड्स? अपना नेस्ट बनाती है. ठीक है. That's all for today. Hope you understood the chapter. Thank you.